आज की वीडियो में सबसे बड़ा सवाल, ये वर्ल्ड कप कौन जीतने वाला है। मैं 2025 वुमेन्स वर्ल्ड कप की बात कर रहा हूं जो कल शुरू हुआ और जहां इंडिया ने पहली मैच में श्रीलंका को 59 रन से हराया। बाहर की दुनिया को तो पता भी नहीं है कि वुमेन्स वर्ल्ड कप चल रहा है और वो भी इंडिया होस्ट कर रहा है। कोई हाइप नहीं, कोई बज नहीं, कोई आवाज ही नहीं, एंड सबने डिसअपॉइंट किया है, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटर्स हो या फिर मीडिया हो। पर याद रखो, हिस्ट्री कब लिखी जाती है, जब कोई नहीं देख रहा हो और आप एक तगड़ी परफॉर्मेंस दे दो। 1983 में कपिल देव और उनकी टीम ने भी ऐसे ही कुछ करके दिखाया था। तो अब ये इंडियन वुमेन्स टीम की जिम्मेदारी है कि वो अब अपनी हाइप खुद क्रिएट करे, सेंचुरीज मारे, विकेट्स ले और ऐसे ही स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंसेस देकर इंडिया को मैचेस जिताए। मेरा हमारी वुमेन्स टीम के लिए बस एक मैसेज है, वैलिडेशन मत ढूंढो, हेडलाइंस मत ढूंढो, बस एक चीज ढूंढो, वो पल जिससे आप देश का सर और भी ऊंचा कर दो। और उस दिन ये जो वुमेन्स क्रिकेट के लिए इतनी खामोशी है, वो हमेशा हमेशा के लिए टूट जाएगी।